नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका माशू ट्रक बॉडी जोधपुर में। आप देख सकते हैं टाटा की न्यू 12 चक्का गाड़ी माशू मोटर बॉडी जोधपुर से बॉडी बनाकर रवाना हो रही है। गाड़ी पूरी शानदार तरीके से बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं जोधपुर कैबिन, पूरा शानदार काम। 12 चक्का गाड़ी में 2 जगह डबल एंगल, साइड चद्दर 12 गेज, 10 गेज का बॉडी में फरस, पूरा हैवी मजबूती से काम किया गया है। अंडर लोड में चलने के हिसाब से गाड़ी पूरी मजबूत तरीके से तैयार खड़ी है बन करके। आप देख सकते हैं आज गाड़ी रवाना हो रही है। गाड़ी झुंझुनू से हमारे पास माशू मोटर बॉडी में बॉडी बनने के लिए आई हुई है। पूरा शानदार काम हमने करवा के दिया है माशू मोटर बॉडी जोधपुर में। इसी प्रकार से हम एक से एक मजबूत गाड़ियां बना रहे हैं। पूरी शानदार माशू मोटर बॉडी में रेमंड्स के कपड़े में शानदार सीटें, अंदर शानदार डिजाइन, डेकोरेशन, लाइटें जगाना सारी। पूरा शानदार तरीके से गाड़ी को बनाया हमने और ग्राहक को पूरा खुश करके हम रवाना कर रहे हैं। इतनी दूर से आए हैं। सेठ जी, गाड़ी कैसी बनी है? हॉर्न बजाइए, हॉर्न। पूरे शानदार तरीके से गाड़ी को हमने बनाया है। इसी प्रकार हम एक से एक शानदार गाड़ियां बना रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और माशू मोटर बॉडी में बॉडी बनवाएं। हमने गैरेज को नए लोकेशन मोगड़ा में शिफ्ट कर दिया है। जोधपुर पाली बाईपास मोगड़ा पे हम गैरेज है। आप देख सकते हैं गैरेज माशू मोटर बॉडी जोधपुर। नई लोकेशन पे गैरेज सेट किया है। गाड़ियों का काम चालू है। गैरेज में शेड का काम होना बाकी है। पूरा शानदार तरीके से हमने गैरेज को बना दिया है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े हैं और इसी प्रकार की शानदार गाड़ियां बनवा के लेकर जाएं। माशू मोटर बॉडी की वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।